ब्लॉग में आपका स्वागत है। बड़े भाई छोटे भाई सारे भाई बहन को नमस्ते। अभी इन ट्रक का टायर फिटिंग हो रहे हैं, वो दिखाएंगे। 1120 अपोलो कंपनी का MRF का है। और कोनो कंपनी है, JK का खोले हैं। MRF अपोलो का फिटिंग करे हैं। इसमें हवा करेंगे हम 180 पॉइंट। 1120 है टायर साइज, अपोलो कंपनी। ये पेंटर साहब, ओ पेंटर साहब ओ, ये है 1120 MRF कंपनी M4+। पाजी में आई बोल दमा हट जा हम तेन काली आ और प्रेशर बन लेंदे है जी पिछे चाह। हाँ जी, गुरतेज ट्रक बॉडी वर्कशॉप धूरी, मोबाइल नंबर भी है। एक रुख 100 सुख, एक पौधा लगाएंगे ना तो वहाँ 100 आदमी आएगा बैठने के लिए। 100 आदमी को सुख मिल गया। देखिए बड़े बड़े रिम तैयार हुए हैं। यहाँ पर जो काम होता है ना गिरन टायर सर्विस नवांशहर में, वो बहुत तसल्ली से काम होता है। और जो वेल्डिंग होता है वो मेक वेल्डिंग होता है। देखिए ट्रक, सत्य साहेब कल बोलिए आज लाइफ या गुड नहीं दुआबा बेल्ट। देखिए रिम तैयार हो रहे हैं। यहाँ पर डेंटिंग पेंटिंग का भी काम होता है। देखिए गाड़ी का जो बम्पर है ना, ये पेंट होगा। बम्पर शायद नामा लगाया, नवा है ना, ठीक है। और ठीक है जी, मारुति है, पुराना मॉडल है। दुकान का नाम है बिंदर डेंटर, नवांशहर पंजाब। काका पेंटर डेंटर सब यहाँ उपलब्ध है। देखिए मिस्त्री साहब लगे हुए हैं। मिस्त्री साहब ऐसे हमारे ब्लॉग में बने रहिए। हम सभी तरह के रिम और ट्रैक्टर टायर के बारे में बताते रहते हैं। ये ट्रक का भी टायर फिटिंग हो रहा है। अभी 120 हुआ है, करेंगे 180। रेडियल टायर है ना, 180 पॉइंट लगेगा इन टायर में। यहाँ पे पुराने टायर भी मिल जाते हैं, रेडियल नैलून सभी तरह का। ऐसे हमारे वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मामा खोल दे, अबड़ी खोल दे। हाँ खोल दे।
देखिए झालर कितना अच्छा। गड्डी को एकदम बढ़िया से चमका के रखे हुए हैं, एकदम ये वाला है टूल बॉक्स, हमको बढ़िया लगता है इसीलिए हमने ब्लॉग बना लिए हैं।